સુરત સંગ્રામપુરા પાસે આવેલ જમીન ને લઈને જમીન માલિક અને તેના સાગરિતો દ્વારા તીક્ષ્ણ હથિયાર વડે જીવલેણ હુમલો કર્યો હોવાનો આક્ષેપ લગાવ્યો છે મોહસીન અને દ્વારા જીવલેણ હુમલો કરાયોનો દાવો કરાયો છે આ વિવાદિત જમીન પર હુસેન નવસારીવાલાનો કબજો છે જે બાબતે હુસેન નવસારીવાલા દ્વારા નામદાર કોર્ટમાં જમીન પર દાવો કરાયો હતો હુસેન દ્વારા દાવો પરત ન ખેંચતા અદાવત રાખી હુમલો કરાયો હોવાનું ચર્ચાઈ રહ્યું છે હુમલામાં માંડમાંડ મચેલા હુસેન નવસારીવાલાને એકસો આઠ મારફતે સારવાર અર્થે નવી સિવિલ હોસ્પિટલ ખસેડાયો છે હાલ તેની હુસેન નવસારીવાલા હેઠળ છે

क्या हुआ था वो विगत क्या है देखिए वोट लगाने गया था आज में हमारा जल्दी लगेगा सिविल केस चालू रहेगा तो मैं वोट लगाने गया था तो मेरा वोट निकाल के फेंक दिया लोगों ने किस चीज़ से मारा चाकू से मारा और फटका था के और हाथ से भी मारा लोगों ने ये लोग कौन नहीं मारा था बारी है क्या है हाँ वो पैसे का जोर बताते हैं बोलते हैं कि भाई हम ये कर डालेंगे वो कर डालेंगे अभी मेरी अर्जी भी दी है मैंने अठवाँ में कमिश्नर और साहब के ऑफिस में भी दी है मैंने अभी अब क्या जाते हो जी अभी अब क्या जाते हो मैं ये चाहता हूँ कि मेरे को न्याय मिले और उनको पकड़ के उनको भी सख्त से सख्त सक कार्रवाई करें उनके ऊपर भी और उनकी जो मम्मी है मोहसिन की वो भी ऊपर से धमकी दिया करती है और बोल रहे तो इतनी बार जांच था मारने की धमकी भी दी है इधर दे देखिएगा तो तेरे को हम ये कर डालेंगे वो कर डालेंगे ये माथा भारी लोगों के खिलाफ कैसी कार्रवाई की मांग करते हो इनको पकड़ के सबसे सब, सब कार्रवाई करने की मांग करता हूँ क्या गैंग है कोई जी ये गैंग है कोई हाँ लोगों की पूरा ग्रुप ही हैगा पूरा ग्रुप ही है, है लोगों का हेलो तो, ये कौन से विस्तार में पड़ है ये संग्रामपुरा सिंधीवाड़ पुलिस स्टेशन अठवा विस्तार लगता है अठवा पी आई साहब क्या मांग, मांग करना चाहते हैं अठवा पी आई साहब से मैं यही मांग करना चाहता हूँ कि उनको जल्द से जल्द पकड़े और उनको कार्रवाई करें उनके ऊपर भी